जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल देसी मिस्त्री जलाला में। अब दोस्तों हमने गांव सांबली के पास लिया है राइस मिल की बाउंड्री वाल का काम। ये हमारे दूसरे राइस मिल का काम है। आप देख सकते हैं आज हम इसकी खुदाई करवा रहे हैं। नींव की पीछे से 1 किले की लंबाई की हिसाब से खुदाई हो चुकी है और इस तरफ जेसीबी लगी हुई है, आप देख सकते हैं। और साथ साथ हम कॉलम के जो खड्डे हैं वो अलग से इसमें उसको बिल्कुल निशानदेही के हिसाब से खुदवाते हुए चल रहे हैं, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे राइस मिल का गोदाम तैयार होगा। यहाँ पे पहले से ही एक राइस मिल बनी हुई है गांव सांबली के पास, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे भी फ़िलहाल तो गोडाउन तैयार होगा और उसके बाद यहाँ पे राइस मिल भी लगेगी। और ज़मीन लेकर अभी फ़िलहाल ये लगभग 2 किले के आसपास है। 2 किले की बाउंड्री वाल है चारों तरफ। और आज हम इसकी नींव की खुदाई करवा रहे हैं, आप देख सकते हैं। और इस तरफ हमने सूत बांध लिया है जो निशानदेही के हिसाब से है, आप देख सकते हैं। लंबा सूत खंबे के हिसाब से बंध चुका है। और इस तरफ की लंबाई देखिए आप, बिल्कुल सीधी नींव की खुदाई। और पीछे कुछ हमारे वर्कर्स लगे हुए हैं, नींव की सफाई कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। बिल्कुल अच्छे तरीके से कैसे सफाई करते हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे। अभी शाम का समय हो गया है, आपको शायद ठीक से दिखाई ना दे, काफ़ी ज़्यादा दूर हैं। चलिए उनके पास चलते हैं। ये लंबा सूत बांध लिया है हमने, आप देख सकते हैं। यहाँ पे लगभग अभी 12 से 15 के बीच कॉलम का गैपिंग है इसमें, 12 फुट या 15 फुट। इस खड्डों के हिसाब से लग रहा है कि 12 फुट ही गैपिंग है, क्योंकि मैंने अभी इसकी कैलकुलेशन नहीं की इंची टेप से। इस साइड की खुदाई करने के बाद अब जेसीबी ने एल टाइप मोड ले लिया है बिल्कुल। और अभी जेसीबी वहाँ पहुँच चुकी है, आपको दिखाई दे रही होगी। ये हमारी बाउंड्री वाल का दूसरा कॉर्नर है, आप देख सकते हैं। उस तरफ पहला कॉर्नर है और यहाँ पे दूसरा। और एल टाइप में अभी जेसीबी मुड़ चुकी है। हमारा जो जेसीबी का ड्राइवर है थोड़ा स्लो काम कर रहा है, पर इस काम में थोड़ा अभी सफाई करनी होगी हमें हाथ से ही, जो कि पीछे लगे हुए हैं बंदे।
और अभी शाम के 6 बज चुके हैं, हमारा हो गया है छुट्टी का समय। और अभी हमारा जेसीबी का टाइम पूरा होने वाला है, तो इसके बाद हम करने वाले हैं छुट्टी। और जेसीबी की टाइमिंग पूरी होने के बाद हम करने वाले हैं छुट्टी और जा रहे हैं अब हम अपने घर। बाकी का काम हम कल पर छोड़ते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत।